हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब। देखो मैं फिर आ गई नया वीडियो लेके। यहाँ पे एक तालाब करना होगा। अभी इसी को यहाँ बैठा दूँ। ये पेड़ चारों तरफ दे दूँ। वाओ, वेरी नाइस। यहाँ बैठा दूँ। तोली पे ये ईंट दे दूँ। अभी ये छतरी चढ़ा दूँ। देखो घर तैयार हो गया। ये एनिमल्स को यहाँ रख दूँ। वेरी नाइस। चलो अभी एक काऊ हाउस तैयार करते हैं। इसी को यहाँ सेटिंग कर दूँ। अभी ये बार यहाँ लगा दूँ। अभी ये छतरी चढ़ा दूँ। इसी को यहाँ सेटिंग कर दूँ। अभी ये ईंट तोली पे दे दूँ। अभी ये छतरी चढ़ा दूँ। ये देखो 2 एनिमल्स हाउस तैयार हो गया। अभी ये गायों को पानी देना होगा। अब पानी के लिए कुछ करना होगा। इसी को यहाँ बैठा दूँ। अभी ये ट्यूबवेल सेटिंग कर दूँ। इसी को यहाँ सेटिंग कर दूँ।
यहाँ पे ये बाल्टी रख दूं। ये देखो, ट्यूबवेल से पानी निकल रहा है। देखो, ट्यूबवेल की पानी से ये बाल्टी और ये तालाब दोनों भरने लगा। वीडियो में नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, जल्दी सब्सक्राइब करो। अभी ये पानी गाय को देना होगा।